Hello students, here is your Joita ma'am and today we discuss the second part of our lesson number 3 of class 10, that is the metals, non-metals. Already in the first part we have discussed what is metal, what is non-metal, how the metals cations, how the metals will form cation, how the non-metals form anion, their physical properties, etc., etc. Okay. Now in today's lesson we will discuss about the chemical properties of metals and non-metals. In this context, सबसे पहले आते हैं reaction with the oxygen, or you can say reaction with air. How the metals and non-metals react with oxygen? Generally, metals react with oxygen to form the metal oxide. To form the metal oxide, or you can say metallic oxide. ये ऑक्सीजन प्रेजेंट इन एयर ओनली. किसी किसी मेटल के लिए हीट की जरूरत है, किसी किसी मेटल के लिए जरूरत नहीं होती है, ये हम लोग लेटर ऑन डिस्कस कर ही रहे. दैट इज इन जनरल वी कैन राइट व्हेनेवर ए मेटल, एम स्टैंड्स फॉर मेटल, रिएक्ट विद ऑक्सीजन इट फॉर्म द मेटल ऑक्साइड. एंड व्हेन दीज मेटल ऑक्साइड डिसॉल्व इन वाटर, दे विल फॉर्म द मेटल हाइड्रोक्साइड. दे विल फॉर्म द मेटल हाइड्रोक्साइड. And metal hydroxide मतलब you can say base or you can say water soluble base or alkali. That is ultimately the metal form the metal oxide and ultimate dissolving in water it will form the base. And for this reason these metal oxides are known as in general basic oxide. अभी एक दो एक्सेप्शनल केसेस है वो अलग बात है. इन जनरल मैक्सिमम मेटल ऑक्साइड्स आर नोन एज द बेसिक ऑक्साइड बिकॉज दे ऑल फॉर्म द बेस ऑन डिसॉल्विंग इन वाटर. बेस फॉर्मिंग ऑक्साइड, दैट इज द बेसिक ऑक्साइड. अब हम लोग एग्जांपल में आते हैं. सपोज आई हैव सोडियम मेटल, व्हेनेवर सोडियम बाउंड इन एयर दैट इज इन ऑक्सीजन इट विल फॉर्म द सोडियम ऑक्साइड. तो सोडियम ऑक्साइड क्या है? मेटालिक ऑक्साइड. एंड दिस सोडियम ऑक्साइड व्हेन डिसॉल्व इन वाटर इट विल फॉर्म द सोडियम हाइड्रोक्साइड. एंड यू नो सोडियम हाइड्रोक्साइड एक्वा सॉल्यूशन में क्या होती है? Na प्लस एंड OH माइनस. दैट इज इट प्रोड्यूस लॉट अमाउंट ऑफ द OH माइनस विच मेक्स द सॉल्यूशन बेसिक और यू कैन से एल्कालाइन इन नेचर. सो सोडियम ऑक्साइड एक्चुअली फॉर्म दिस बेस. तो सोडियम ऑक्साइड इज बेसिक ऑक्साइड एंड दैट इज एग्जांपल ऑफ ए मेटालिक ऑक्साइड व्हिच इज इन टर्न फ्रॉम द बेसिक ऑक्साइड. इन दिस वे व्हेनेवर पोटेशियम रिएक्ट विद ऑक्सीजन पोटेशियम ऑक्साइड एंड पोटेशियम ऑक्साइड व्हेन डिसॉल्व इन वाटर इट विल फॉर्म द पोटेशियम हाइड्रोक्साइड दैट इज ऑल्सो ए बेस. व्हेनेवर कैल्शियम रिएक्ट विद ऑक्सीजन कैल्शियम ऑक्साइड इट व्हेन डिसॉल्व इन वाटर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड इट इज ऑल्सो ए बेस. इन द टर्म मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड एक्सेट्रा एक्सेट्रा दे आर ऑल फॉर्मिंग द बेसिक ऑक्साइड. सो इन जनरल ऑल द मेटालिक ऑक्साइड्स आर फॉर्म द बेसिक ऑक्साइड्स. When non-metals react with oxygen, non-metal NML non-metal ऐसे लिख रही हूँ. Non-metal react with the air or oxygen, they form the non-metallic oxide. And when this non-metallic oxides dissolve in water, they will form the acid. So actually non-metallic oxide ने क्या किए? ना acid को form करवाए बा acid को बनवाए. So non-metallic oxide in general way में known as acidic oxide. For example, carbon is a non-metal, all of you know. When carbon react with oxygen or you can say air, it will form carbon dioxide. And carbon dioxide when dissolve in water, it will form H2CO3. What is this? Carbonic acid. So carbon dioxide is called acidic oxide. Carbon dioxide is called acidic oxide. In the same way, when sulfur react with oxygen, they will form sulfur dioxide. And this sulfur dioxide, when dissolved in water, it will form H2SO3. What is this? Sulfurous acid. So again, sulfur dioxide is known as acidic oxide. In the same way, when sulfur is burned in the presence of excess oxygen, then it will form sulfur trioxide. When sulfur burned in excess oxygen, it will form the sulfur trioxide. And this sulfur trioxide, when dissolved in water, again it forms very famous
sulfuric acid, and so you can say this sulfur trioxide also as a acidic oxide. So in this way you can prove most of the non-metals always form non-metallic oxide, which in turn dissolve in water form the acid. So non-metallic oxides are known as acidic oxides. Now we discuss how metallic oxides are formed. Dekh lo, sodium, what is the electronic configuration? 2H1. So to gain the stability, that is to completion the octet, sodium always lose electron, that is form the Na+. Dekho, octet complete ho gaya. Now oxygen having the electronic configuration 2-6 and outermost shell, it needed 2 more electron to complete the octet. So oxygen needed 2 electron to form the oxygen 2- and attain the octet arrangement. Now dekho, ऑक्सीजन एवरी ऑक्सीजन को दो इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो दो इलेक्ट्रॉन देने वाला भी उसके चाहिए. दो इलेक्ट्रॉन कितने लोग देंगे? एक सोडियम तो एक ही इलेक्ट्रॉन दे सकते हैं. सो हमको दो दो सोडियम चाहिए ये दो इलेक्ट्रॉन की भरपाई करने के लिए. सो यू विल मल्टीप्लाई दिस इक्वेशन बाई 2. गलती से भी कोई भी बच्चा Na2+ या Na2+ नहीं लिखोगे. ओके, सो ये 2 Na+ एंड ऑक्सीजन 2- 2 Na+ एंड ऑक्सीजन 2- they will combine together to form this Na2O, that is the metallic oxides or your basic oxide. So in this way, each and every metal by electron losing and gaining process, that is lateral, we will discuss the ionic bond and electrovalent bond. They will form the cation and anion, and they firmly combine together by the electrostatic force of attraction to form this type of ionic oxides. Now we compare the reaction of with oxygen with various metals. Dekho, sodium potassium, all of you know, highly active metal, super active. Sodium और potassium metal को अगर room temperature में ऐसे रख दो एक छोटी सी पीस को, थोड़े देर में उसमें ऑक्सीजन से रिएक्शन करके आग लग जाते हैं एंड दे विल फॉर्म द सोडियम ऑक्साइड. दैट इज इन नॉर्मल कंडीशन, हीटिंग की कोई जरूरत नहीं होती है, स्पॉन्टेनियस रिएक्शन. बट मैग्नीशियम थोड़ा सा रिएक्टिविटी कम हो जाती है, देखो, क्योंकि मैग्नीशियम के साथ एयर या ऑक्सीजन के रिएक्शन करने के लिए हम लोग को हीट करने की जरूरत होती है. कैल्शियम हीट करने की जरूरत होती है. जिंक, ये जिंक को रिएक्शन करवाने के लिए स्ट्रॉन्ग हीट करने की जरूरत है, बहुत स्ट्रांगली, एटलीस्ट इन लो से भी स्ट्रांगली हीट करने की जरूरत है, तभी ये जिंक ऑक्साइड बनाते हैं. अच्छा, आयरन एंड ऑक्सीजन, आयरन को पता है हीट करते करते रेड हीट बना देना पड़ता है, रेड हॉट बॉल हो जाते हैं आयरन, तब ये रिएक्शन करते हैं ऑक्सीजन के साथ और बनाते हैं. लेकिन एक स्पेशल ऑक्साइड Fe3O4, दैट इज द एग्जांपल ऑफ मिक्स्ड ऑक्साइड. इसमें आयरन के दो दो ऑक्सीडेशन स्टेट है, 2 and 3, दैट इज Fe3O4 इज द कॉम्बिनेशन ऑफ Fe(O) आयरन प्लस 2 एंड Fe2O3 आयरन प्लस 3. ऑलरेडी वी हैव डिस्कस दिस थिंग इन द फर्स्ट चैप्टर वीडियो. एल्यूमिनियम ऑल्सो रिएक्ट टू द ऑक्सीजन ऑन हाई हीटिंग, दैट इज एल्यूमिनियम ऑक्साइड, बेटर नोन एज एल्यूमिना. एंड देखो, कॉपर जानते ही हो, कॉपर बहुत ही बेकार मेटल है, नोबल मेटल के कैटेगरी में आते हैं. तो कॉपर के साथ ऑक्सीजन के रिएक्शन करने के लिए प्रोलॉन्ग हीटिंग की जरूरत होती है, देन ओनली इट फॉर्म द ब्लैक कलर्ड कॉपर ऑक्साइड. कॉपर के ब्राउनिश कलर होती है एंड प्रोलॉन्ग हीटिंग के बाद ये ब्लैक के आकर दे देते हैं, दैट इज अ कॉपर ऑक्साइड. सो ये सारे रिएक्शंस को स्टडी करते हुए साइंटिस्ट ये डिसाइड किए, ये सारे रिएक्टर सारे मेटल्स की रिएक्टिविटी, दैट इज रिएक्शन करने की कैपेसिटी एक जैसे तो बिल्कुल नहीं है. कोई बहुत जल्दी रिएक्शन कर लेते हैं, किसी को टाइम लगते हैं, किसी को बहुत हीट की जरूरत होती है, एंड सो ऑन. एंड फॉर दिस रीजन लगभग ये लोग एक सीरीज बना, देखो, जिसमें सबसे हाईली रिएक्टिव में सोडियम को रखा गया है. धीरे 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 रिएक्टिविटी कम होते होते कहां पे जाके खत्म हो गया, दैट इज अ कॉपर में. ठीक है, सो दिस इज इसी से धीरे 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 और भी रिएक्शंस द्वारा इस तरह एक्टिविटी रिएक्टिविटी के ऑर्डर में सजाते सजाते अरेंज करते करते एक्चुअली तुम्हारी रिएक्टिविटी सीरीज, बाय यू कैन से मेटल एक्टिविटी सीरीज हैज बीन डिस्कवर्ड. अंडरस्टूड? नाउ स्टूडेंट्स, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रही हूं जिससे बहुत छोटे छोटे क्वेश्चन एमसीक्यू में आते हैं. देखो, देयर आर वेरियस टाइप्स ऑफ ऑक्साइड्स. एसिडिक ऑक्साइड ऑलरेडी वी हैव लर्न्ड ऑल द नॉन मेटल फॉर्म द एसिडिक ऑक्साइड, तो हमने दो एग्जांपल लिखे हैं, यू कैन राइट मोर. बेसिक ऑक्साइड, जनरली ऑल द एक्टिव मेटल्स फॉर्म द बेसिक ऑक्साइड, हमने दो एग्जांपल इधर लिखे हैं, सोडियम ऑक्साइड कैल्शियम ऑक्साइड.
एम्फोटेरिक ऑक्साइड, ये क्या होती है, ऐसी ऑक्साइड जिसके पास एसिडिक बेसिक बोथ द प्रॉपर्टीज आर प्रेजेंट, जिंक ऑक्साइड एंड एल्यूमिनियम ऑक्साइड. एक्चुअली जिंक एंड एल्यूमिनियम दिस बोथ मेटल्स नोन एज द एम्फोटेरिक मेटल एंड दिस टू ऑक्साइड वेन एवर रिएक्ट विद एसिड एज वेल एज बेस दे विल फॉर्म द सॉल्ट एंड वाटर. मिक्स्ड ऑक्साइड जिसमें दो दो ऑक्सीडेशन स्टेट प्रेजेंट होती है, जस्ट अभी अभी देखे हो तुम लोग, जिसके नाम है फेरासोफेरिक ऑक्साइड और यू कैन से आयरन 2.3 ऑक्साइड. दिस इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ फेरस ऑक्साइड एंड फेरिक ऑक्साइड. नेक्स्ट इज द न्यूट्रल ऑक्साइड, इसके एसिडिक बेसिक कोई भी प्रॉपर्टी नहीं होती है, जैसे कि हमारी वाटर एंड नाइट्रस ऑक्साइड योर लाफिंग गैस N2O. पेरोक्साइड, पेरोक्साइड किसको बोलते हैं, जिसमें ऑक्सीजन ऑक्सीजन इस तरह के सिंगल बॉन्ड प्रेजेंट होती है, जिसको बोलते हैं पेरोक्सो लिंकेज और पेरोक्सो बॉन्ड. तो पेरोक्साइड के एग्जाम्पल जैसे कि H2O2, BaO2 ऐसे देखने में होती है. देखो H2O2 ऑक्सीजन ऑक्सीजन, दिस इज हाइड्रोजन एंड हाइड्रोजन, सी द पेरोक्साइड बॉन्ड और पेरोक्सो लिंकेज इज प्रेजेंट. डाइऑक्साइड, PbO2, लेड डाइऑक्साइड, मैंगनीज डाइऑक्साइड एक्सेट्रा. सो ये सारे के सारे एग्जाम्पल तुम लोग स्क्रीनशॉट ले लो एंड यू हैव टू रिमेंबर ऑल दिस एग्जाम्पल फॉर योर एग्जामिनेशन. नाउ स्टूडेंट्स कम टू द सेकेंड पॉइंट ऑफ द केमिकल प्रॉपर्टीज, दैट इज द रिएक्शन ऑफ मेटल्स विद वाटर. ओके, जितनी एक्टिव मेटल्स है जनरली these type of metals always react with water, matlab H2O, and they will liberate hydrogen gas by the simple displacement reaction already discussed in the first video. And साथ में क्या बनाती है, either metal hydroxide or कभी कभी ये भी बनाते हैं that is the metal oxide. ये depend करते हैं metal की reactivity के ऊपर. ठीक है, सोडियम पोटेशियम, ऑल ऑफ यू नो सोडियम पोटेशियम इज अ हाईली एक्टिव मेटल. तो व्हेनेवर सोडियम रिएक्ट विद द वाटर इट विल फॉर्म हाइड्रोजन गैस, दैट इज इट विल डिस्प्लेस हाइड्रोजन गैस फ्रॉम द वाटर एंड साथ में सोडियम हाइड्रोक्साइड बनते हैं. व्हेनेवर पोटेशियम रिएक्ट विद द वाटर इट विल ऑल्सो डू द सेम थिंग, हाइड्रोजन एंड पोटेशियम हाइड्रोक्साइड. और जानते हो दिस रिएक्शन ऑफ हाई विगोरस रिएक्शन होती है, आग लग जाते हैं पानी में जब सोडियम के छोटी सी पीस या पोटेशियम के छोटी सी पीस वाटर में देते हो. ठीक है, कैल्शियम ऑल्सो रिएक्ट विद द वाटर बट इट इज लेस विगोरसली. कैल्शियम ऑल्सो प्रोड्यूस कैल्शियम हाइड्रोक्साइड एंड हाइड्रोजन बट रिएक्शन इज लेस विगोरसली. तो इधर से क्या डिसाइड हो जाते हैं, सोडियम पोटेशियम रिएक्टिविटी के मामले में एकदम टॉप में है और उससे थोड़ी सी कम कौन है, कैल्शियम है हमारी. अच्छा, इसके बाद देखो आते हैं दैट इज द मैग्नीशियम. मैग्नीशियम थोड़ी सी कमजोर है कैल्शियम से भी. तो मैग्नीशियम के दो टाइप के रिएक्शन आते हैं. ये मैग्नीशियम के रिएक्शन इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर एग्जाम. मैग्नीशियम व्हेन रिएक्ट विद द हॉट वाटर इट विल फॉर्म द मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड एंड हाइड्रोजन. मैग्नीशियम व्हेन रिएक्ट विद द हॉट वाटर सी it will form the magnesium hydroxide and hydrogen. But whenever magnesium react with steam, that is hot water or steam ke difference to samajhte hi ho, steam mein aur heat energy hai, latent heat of evaporation bhi iske sath hai. To ye steam ke sath jab reaction karte hai it will form the magnesium oxide and hydrogen. And isliye ye reactions very very important, kyunki bacche generally galat kar dete hai क्योंकि एग्जाम में आइदर हॉट वाटर के साथ आएगा या स्टीम के साथ आएगी. तो देख के आपको लिखना है, जब हॉट वाटर के साथ होगी तो हाइड्रोक्साइड बनेगा और स्टीम के साथ होगी तो ऑक्साइड बनेगा. हाइड्रोजन लेकिन बोथ द केसेस में बनेगी. नाउ द अदर मेटल सी, व्हेनेवर जिंक रिएक्ट विद द वाटर, बॉइलिंग वाटर के साथ भी जिंक का कोई रिएक्शन नहीं हो पाते हैं क्योंकि रिएक्टिविटी धीरे धीरे देखो किस तरह तुम भी समझ जाओगे डिक्रीज कर रहे हैं. तो जिंक को रिएक्शन करने के लिए वी नीड स्टीम, हीट हॉटेड स्टीम विच फॉर्म द ऑक्साइड एंड हाइड्रोजन, दैट इज द जिंक ऑक्साइड विल फॉर्म एंड ईच एंड एवरी केस हाइड्रोजन गैस तो बनना ही है क्योंकि डिस्प्लेसमेंट. एल्यूमिनियम ऑल्सो नीडेड द स्टीम और हाई टेम्परेचर की स्टीम टू फॉर्म द एल्यूमिनियम ऑक्साइड प्लस हाइड्रोजन. सबसे मजेदार केस आयरन के लिए होते हैं. दिस रिएक्शन इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर बोर्ड एग्जाम. एक मैग्नीशियम बोले थे, एक आयरन बता रही हूं, दैट इज आयरन को गर्म करते करते एकदम रेड हॉट कंडीशन में ले जाना है, दैट इज और इसमें स्टीम पास करवाना है.
स्टेटमेंट लिखोगे कैसे रिएक्शन में, व्हाट हैपेंस व्हेन में, व्हेन स्टीम इज पास्ड थ्रू द रेड हॉट आयरन, व्हेन स्टीम इज पास्ड थ्रू द रेड हॉट आयरन देन इट विल फॉर्म इवॉल्व हाइड्रोजन गैस एंड फॉर्म आयरन 2.3 ऑक्साइड दैट इज Fe3O4 और ferrosulfuric ऑक्साइड. सो बेस्ड ऑन दिस रिएक्शन कैटेगरी, ये कैसे रिएक्शन हो रहा है, इस रिएक्शन इज रिवर्सिबल, एक चीज और है, रिएक्शन इज रिवर्सिबल आयरन के साथ, दैट इज अ वेरी पुअरली रिएक्ट करते हैं बोल सकते हो. तो धीरे धीरे ये सब रिएक्शन को स्टडी करते करते देखो साइंटिस्ट ये कंक्लूशन ड्रॉ किए कि सबसे तेजी से कौन लोग रिएक्शन करते हैं, पोटेशियम सोडियम लगभग इक्वल रिएक्टिविटी है, कैल्शियम मैग्नीशियम जिंक एल्युमिनियम का भी देखा गया है करीब करीब सेम रिएक्टिविटी, आयरन और कॉपर सिल्वर गोल्ड प्लैटिनम ये सब तो रिएक्शन करते ही नहीं है. कॉपर के जग में तुम पानी पीते हो तो ऑब्वियसली रिएक्शन तो होता नहीं है, तो रिएक्टिविटी एकदम वेरी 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 लेस. ठीक है, तो इसी के ऊपर बेस करके देखो मेटल्स को हम लोग अरेंज किए इन द डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ देयर एक्टिविटी और यू कैन से रिएक्टिविटी. तो बच्चों हम लोग आ जाते हैं अपने थर्ड रिएक्शन में, रिएक्शन विद डाइल्यूट एसिड. देखो जनरली एसिड में हम लोग रिएक्शन करवाएंगे हाइड्रोक्लोरिक एसिड एंड सल्फ्यूरिक एसिड के साथ, लेकिन नाइट्रिक एसिड के साथ हम लोग रिएक्शन नहीं करवाएंगे. क्यों नहीं करवाएंगे इसके बाद इसके ऊपर ही एक क्वेश्चन बनते हैं, वो हम लोग बाद में बता रही हूँ, अभी पहले रिएक्शन करने दो. तो ये मेटल्स कोई भी मेटल्स जनरली एक्टिव मेटल्स वेन एवर रिएक्ट विद द डाइल्यूट एसिड दे ऑलवेज लिबरेट द हाइड्रोजन गैस फ्रॉम द एसिड एंड दे विल फॉर्म द सॉल्ट, सॉल्ट ऑफ द मेटल ओनली. ठीक है, ये हाइड्रोजन जो रिएक्शन, हाइड्रोजन जो इवॉल्व होती है रिएक्शन में, ये किस टाइप की रिएक्शन है समझ ही सकते हो, जो मेटल्स हाइड्रोजन को डिस्प्लेस करके बाहर निकाल देते हैं, दैट इज अगेन दिस इज द एग्जांपल ऑफ सिंपल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन जो ऑलरेडी हम लोग डिस्कस किए हैं फर्स्ट चैप्टर में, तो तुम लोग जानते ही हो मैक्सिमम बच्चे. तो देखो सोडियम व्हेन रिएक्ट विद द HCl हाइड्रोक्लोरिक एसिड देन व्हाट विल बी फॉर्म, दैट इज द हाइड्रोजन गैस विल फॉर्म एंड द सोडियम क्लोराइड, सॉल्ट क्या होगी सोडियम क्लोराइड. क्यों, क्योंकि देखो हाइड्रोजन को लिबरेट करना है, सोडियम एक्टिव ज्यादा है हाइड्रोजन से, तो सिंपल डिस्प्लेसमेंट हाइड्रोजन के घर पे घुस के हाइड्रोजन को बाहर निकाल दिए एंड सोडियम विल टेक्स द पोजीशन ऑफ हाइड्रोजन ओनली, सो यू विल गेट NaCl. सेम रिएक्शन पोटेशियम के साथ करोगे तो यू विल गेट पोटेशियम क्लोराइड हाइड्रोजन. तो इन द सिमिलर वे सपोज मैग्नीशियम के साथ तुम रिएक्शन करवा रहे हो Mg+2HCl व्हाट यू विल गॉट हाइड्रोजन गैस प्लस MgCl2. सपोज जिंक के साथ तुम रिएक्शन करवा रहे हो सल्फ्यूरिक एसिड, सारे लेकिन डायल्यूट डायल्यूट है, लिख लेना एग्जाम के समय सब में डायल्यूट डायल्यूट डायल्यूट. ठीक है, सो इट विल ऑल्सो फॉर्म द हाइड्रोजन प्लस ZnSO4. अब जैसे एसिड लोगे ऐसे सॉल्ट बनेगा. अच्छा एक रिएक्शन याद रखोगे, ये रिएक्शन देखो हम स्टार्ट कर देती हूँ क्योंकि बच्चे गलत लिखते हैं, आयरन व्हेन रिएक्ट विद HCl एक कंफ्यूजन आती है ये आयरन कौन सी सॉल्ट बनाएंगे FeCl2 ना FeCl3. तो इस केस में याद रखोगे डायल्यूट एसिड के साथ हमेशा बनते हैं FeCl2 प्लस हाइड्रोजन गैस, फेरस क्लोराइड बनते हैं लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट वाला, यू हैव टू रिमेम्बर दिस थिंग. एंड जो कॉपर सिल्वर गोल्ड मरकरी है ये लोग रिएक्शन करते ही नहीं है एसिड के साथ, तो सर्टेनली तुम समझ ही सकते हो ये सोडियम पोटेशियम बहुत विगोरसली रिएक्शन करेंगे, मैग्नीशियम और थोड़ा सा धीरे में, जिंक और थोड़ा सा धीरे में, आयरन तो और स्लोली रिएक्शन करेंगे और धीरे धीरे कॉपर सिल्वर तो रिएक्शन करेगा ही नहीं. तो जैसे कि हम लोग वाटर के रिएक्शन में अरेंज किए थे, तो साइंटिस्ट अगेन अरेंज द मेटल्स इन द डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ देयर रिएक्टिविटी एंड दे ऑल्सो गॉट द सेम रिजल्ट, दैट इज अभी तक जितने रिएक्शन पड़े हैं सभी में मेटल्स को जब अरेंज करने गए साइंटिस्ट लोग तो एक ही रिजल्ट मिले उन लोगों को, दैट इज डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ द रिएक्टिविटी. टॉप में सोडियम पोटेशियम ये सभी मिल गया, मिडिल मिडिल पोजीशन पे करीब करीब तुम्हारी हो जिंक एल्युमिनियम, उसके नीचे आयरन वगैरह और एकदम लास्ट में कॉपर सिल्वर गोल्ड, और इसी के ऊपर बेस करके लास्ट में बनते हैं मेटल रिएक्टिविटी और मेटल एक्टिविटी सीरीज. नाउ स्टूडेंट्स हम बोले थे क्वेश्चन डिस्कस करेंगे ये एक्चुअली मेटल्स ऑलवेज रिएक्ट विद हाइड्रोक्लोरिक एसिड सल्फ्यूरिक एसिड डाइल्यूट टू लिबरेट द हाइड्रोजन गैस, बट दे नेवर रिएक्ट विद द HNO3. ये रिएक्शन टीचर पढ़ाते नहीं है, क्यों मन में सवाल आते हैं कि HNO3 तो बहुत अच्छे एसिड है वो हाइड्रोजन क्यों नहीं बना सकते हैं, बना तो जरूर सकते हैं. देखो जिंक प्लस HNO3 जब रिएक्शन होती है, पहले इस साइड को देख लो, जिंक एंड HNO3 जब रिएक्शन करते हैं फर्स्ट दे विल प्रोड्यूस जिंक नाइट्रेट एंड हाइड्रोजन एंड नॉट ओनली जिंक कोई भी एलिमेंट करेंगे
हाइड्रोजन, नॉट ओनली कोई भी एलिमेंट नहीं, कोई भी मेटल, एक्टिव मेटल, दे विल लिबरेट फर्स्ट हाइड्रोजन. बट एक्चुअली क्या होती है, नाइट्रिक एसिड इज अ वेरी स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एसिड. ऑक्सीडाइजिंग मतलब जो दूसरे को ऑक्सीडाइज कर देते हैं. अब कैसे ऑक्सीडाइज करते हैं, क्योंकि नाइट्रिक एसिड डिकम्पोज हो जाती है सेल्फ डिसोसिएशन, एंड सेल्फ डिसोसिएशन होके बनाते हैं वाटर, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, एंड दिस इज द एटॉमिक ऑक्सीजन, बेटर यू कैन कॉल्ड नेसेंट ऑक्सीजन. फिर से बता रही हूं, देखो ये नाइट्रिक एसिड सेल्फ डिसोसिएट होके क्या देते हैं ना, नेसेंट ऑक्सीजन, ये तो साथ की प्रोडक्ट. एंड ये नेसेंट ऑक्सीजन इज द मेन प्ले द वाइटल रोल फॉर ऑक्सीडेशन. ये नेसेंट ऑक्सीजन आप पकड़ लेते हैं कि इसको लिबरेटेड हाइड्रोजन को, एंड दे विल ऑक्सीडाइज हाइड्रोजन टू वाटर. दैट इज एक्चुअली अंत में हमको क्या मिलते हैं, नो हाइड्रोजन, वाटर विल फॉर्म. दैट इज अगर हम रिएक्शन करेंगे जी जिंक प्लस 2HNO3, वी विल गेट जिंक नाइट्रेट प्लस NO2 प्लस वाटर. वी कैन नेवर गेट दीज हाइड्रोजन. ये हाइड्रोजन हमको मिलेगा ही नहीं, ये कुछ सेकेंड के मेहमान है. समझ गए, दैट इज हाइड्रोजन बनने के बाद भी वो ऑक्सीडाइज होके वाटर बन जाते हैं. तो दुनिया में केवल दो ही मेटल है, दैट इज मैग्नीशियम एंड मैंगनीज. याद रखोगे तुम लोग, ये केवल डाइल्यूट HNO3 के साथ रिएक्शन करके, इन बोथ द केस डाइल्यूट HNO3 रिएक्शन करके हाइड्रोजन बना सकते हैं. इसके पीछे कारण है, और रिडॉक्स पोटेंशियल चैप्टर 11, 12 क्लास में जब पढ़ोगे तब समझोगे कि इन लोगों के पास ये स्पेशल प्रॉपर्टी क्यों आ गया. अब बेटर तुम जस्ट याद रखो कि ओनली टू मेटल्स मैग्नीशियम एंड मैंगनीज ये लोग हाइड्रोजन बना सकते हैं, बाकी लोग ड्यू टू दिस स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग प्रॉपर्टी, ये है ऑक्सीडाइजिंग एसिड, इसके कारण ये नहीं कर पाते हैं. अंडरस्टूड? बस हम लोग आ चुके हैं वेरी लास्ट रिएक्शन ऑफ मेटल्स, दैट इज अ रिएक्शन विद सॉल्ट सॉल्यूशन, जो ऑलरेडी सारे बच्चे पढ़ चुके हो फर्स्ट चैप्टर में, दैट इज सिंपल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन. Whenever any active metal, that is more powerful metal, is kept in the less powerful metal's aqueous solution, uski salt solution mein. Suppose zinc is put it in the copper sulfate's aqueous solution, then what will be happen? Always you know that is zinc is more powerful than copper, so zinc copper ke ghar pe ghus ke copper ko bahar nikal denge. That is copper brownish color, copper solid, it will deposit it at the bottom of the container and you will get the ZnSO4 aqueous solution. Understood? So this type is lot of reaction already you have learned in the second video of first lesson, that is a simple displacement reaction. So this reaction is simple displacement reaction. You will again learn that from this video. Just we have discussed only one reaction. Okay. And so, based on these four type of reactions, tumhari is level mein ye char type ki reaction discuss hua hai. That is the reaction with oxygen, reaction with water, reaction with dilute acid, and reaction with the salt solution. Scientist makes the activity order of the reactivity order of the metals, and they have arranged in a column that is called the activity or reactivity series. जो हम लोग already उस first lesson में ही discuss कर चुके हैं, इसलिए हम और नहीं लिख रही हूँ. तो सोडियम पोटेशियम उधर टॉप में है एक्टिविटी सीरीज में, धीरे धीरे नीचे आते आते बीच में कौन आ जाते हैं, नॉन मेटल हाइड्रोजन. बेटा उसको क्यों रखा जाता है, क्योंकि हाइड्रोजन एक नॉन मेटल है. ये भी क्वेश्चन आते हैं कभी कभी, हाइड्रोजन नॉन मेटल है फिर भी उसको रखा गया है मेटल के साथ, बिकॉज उसके पास एक इलेक्ट्रो पॉजिटिव नेचर है. जानते हो हाइड्रोजन ऑलवेज रिलीज वन इलेक्ट्रॉन फॉर्मिंग द H+ कैटायन, सो मेटल एक्टिविटी सीरीज में उसको रखा गया है. और कुछ मेटल्स है, कौन कौन लोग, पांच लोग, कॉपर सिल्वर गोल्ड मर्करी प्लैटिनम, ये पांच भाई जो है ये लोग कैसे है ना, हाइड्रोजन से भी बेकार है. दैट इज वो लोग प्लेस्ड मेटल होने के बाद भी नॉन मेटल के नीचे इन लोग को रखा गया है. सो पुअर रिएक्टिविटी. अब ऑब्वियसली इस पुअर रिएक्टिविटी के कारण एक काम भी होता है इन लोगों से, दैट दे आर द गुड नोबल मेटल. उन लोग के नाम क्या है, नोबल मेटल. एंड उन लोग के यूजफुलनेस भी बहुत ज्यादा है, दे आर कॉलेज मेटल, दे आर ऑर्नामेंटल मेटल, दे आर डेकोरेटिव मेटल, एंड सो एंड सो. So this all about the reactions of metals and non-metals. Okay, in the next video we'll discuss how the ionic bonds will form, by electrovalent compounds will form with the help of the metals.